हेलो व्यूअर्स, तो कैसा है आपका जिंदगी? ऑब्वियसली आपके जिंदगी के बारे में ही पूछ रहा हूँ। वेल, आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है गगनयान मिशन क्यों डिले हो रहा है इसके बारे में जानने के लिए। वेल राइट, उसके बारे में हम आएंगे इस वीडियो में। गगनयान मिशन क्यों डिले हो रहा है इसके बारे में जानेंगे, पर उससे पहले क्यों ना हम गगनयान मिशन है क्या इसे थोड़ा समझ लेते हैं, उसके बाद गगनयान मिशन क्यों डिले हो रहा है इसके बारे में जानेंगे। आपसे मेरा एक हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है। तो अभी प्रिज्म यूनिवर्स के दूसरे वीडियो में चलिए घुस जाते हैं। Let us understand what is Gaganyaan program initiated by Government of India, जिसका short form है GOI. Gaganyaan is a human spaceflight program made by ISRO, which main motive is to send humans to space and conduct deep space experiment. While Government of India main motive is to demonstrate the whole world that yeah, India is also capable of sending humans to space and bring them back. Some experiment, for example, examination of cosmic rays, examination of sun rays, and examination of our Earth atmosphere. This experiments may be held outside the space by ISRO. Government of India ने दो unmanned mission और एक manned mission को approve किया है, और ये total cost of this flagship mission is around 9,023 crore rupees, और अगर आप उसे बिलियन डॉलर्स में कन्वर्ट करेंगे तो आएगा लगभग वन एंड हाफ बिलियन डॉलर, 1.33 बिलियन डॉलर रुपीस। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड सम ऑफ द न्यू टेक्नोलॉजिकल रिक्वायरमेंट फॉर दिस स्पेस मिशन। फर्स्ट वन इज HRL, ह्यूमन रेटेड लॉन्च व्हीकल। सेकेंड वन इज क्रू एस्केप सिस्टम। थर्ड वन इज ह्यूमन हैबिटल ऑर्बिटल मॉड्यूल। Fourth one is life support system, and last one is crew selection and training program. Now let us understand all of the technological requirement, the technical requirements in detail, so that we can understand this Gaganyaan program very easily. So शुरुआत करते हैं HRLV से. So now what is HRLV? HRLV stands for Human Rated Launch Vehicle. Well, HRLV को समझने से पहले वी मस्ट नीड टू अंडरस्टैंड सम ऑफ द टेक्निकल स्पेसिफिकेशन ऑफ GSLV Mark 3, बिकॉज HRLV इज नथिंग बट ह्यूमन रेटेड वर्जन ऑफ GSLV Mark 3. GSLV Mark 3 पेलोड कैपेसिटी टू लो अर्थ ऑर्बिट और LEO इज अराउंड 8,000 kg. इसका मीनिंग है इट कैन कैरी 2 Asian elephants टू स्पेस। वेल, हेल्प ऑफ दिस मच कैपेसिटी GSLV Mark 3 स्पेस में आग लगाने वाला है। वेल, इंसानों को जब ये GSLV Mark 3 का ह्यूमन रेटेड वर्जन HRLV जाके इंसानों को धरती के लो अर्थ ऑर्बिट में कुछ हफ्ते के लिए रखेगा, तब इट विल बी गोइंग टू बी अ हिस्टोरिकल मोमेंट इन वर्ल्ड टाइम एंड फॉर ऑब्वियसली फॉर इंडिया ऑल्सो। Crew escape system. If there is any kind of mishappening during our space mission, then our main motive will be there to save our spaceman, our VM0. This system is already made in 2018 5 July. Iska successful testing already ho chuka hai. So you can say that this part of the mission is already ready. Human Habitable Orbital Module System. Well, you can say it a small ISS where 2 to 3% can live inside that life support system module and conduct assigned deep space experiment like examination of Earth atmosphere, sun rays, and cosmic rays. Life support system is the most important part of the deep space mission. Like ये life support system में 3 main things है। पहला है एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग, एटमोसफियर मैनेजमेंट एंड वाटर मैनेजमेंट। ये सब सिस्टम्स आपस में काम करके धरती का एटमोसफियर का नकल करते हैं। दे
create. This three system work with each other and create mimic of the Earth atmosphere and provide perfect air, perfect oxygen to the astronauts, perfect air pressure and water supply and water purification, all the necessary things which is necessary for the supporting life on Earth, that is all are provided in the space, in a deep space, with the help of this life support system, LSS. Crew selection and training and associated crew management activity. Basically, in this program, astronauts are trained for the mission. For example, here in Gaganyaan, the astronauts or Vyomnauts are trained in Russia and bring back to India. In the Indian facilities, they will retrain again and they are ready to go to the space. And I want to say that this much, that this program is already done. अब तक आई होप यू ऑल क्यूरियस गाइज हैव अंडरस्टूड गगनयान मिशन क्यों डिले हो रहा है. अभी हम इस चीज़ पर बात करते हैं कि गगनयान मिशन डिले हो रहा है, इसके पीछे का एक्चुअल रीजन क्या है. सबसे पहला एक रीजन जो मेरे को लगता है जो है कोविड 19 के वजह से. एज वी नो डैट कोविड 19 के वजह से बहुत सारे लोग लॉकडाउन में थे, वैसे ही हमारे इसरो के साइंटिस्ट लोग भी लॉकडाउन में, शायद उनमें से बहुत सारे साइंटिस्ट लोग लॉकडाउन में रह गए. और 2020 में देखे तो मोस्ट ऑफ द लोग लॉकडाउन में ही थे. तो फिर इसके वजह से जो बड़े बड़े टेस्ट करने से पहले जो छोटा छोटा टेस्ट करना होता है, एक्सपेरिमेंट्स और टेस्ट करना होता है जिससे कि बड़े बड़े टेस्ट का सक्सेस रेट बढ़ जाए, वो सब टेस्ट अच्छे से नहीं हो पाया और या फिर डिले हो गया, या फिर अभी तक भी कुछ कुछ छोटे छोटे टेस्ट होंगे जो अब तक नहीं हुआ होगा. तो इसके वजह से जो पहला गगनयान मिशन मेन मैन मिशन से पहले दो तो ये अनक्रूड मिशन होने वाला था. पहला वाला होना था खाली अनक्रूड मिशन जिसमें कैप्सूल जाता, रॉकेट लॉन्च करता और धरती के चारों तरफ घूमता और फिर वापस आ जाता, वो वाला नहीं हुआ अभी तक. और दूसरा जिसमें अनक्रूड मिशन जिसमें रोबोट को डाल के बैठा के वहाँ पर और मतलब स्पेस में पहुँचने से क्या क्या सब टेम्परेचर में डिफरेंस आता है वो सब चीज़ को मॉनिटर करने के बाद वापस आने वाला, वो अभी भी नहीं हुआ है. तो उम्मीद यही है कि ये अनक्रूड मिशन एटलीस्ट इस साल के एंड तक या फिर नेक्स्ट साल के स्टार्टिंग या फिर मिड तक हो जाए, पर वो भी मेरे को कुछ श्योर नहीं है. तो फिर बेसिकली अब तब तो हम कब तक मान लें कि गगनयान मिशन कब तक ख़त्म हो जाएगा. वेल, मेरे हिसाब से शायद कम से कम वर्स्ट से वर्स्ट केस में अब रेडी रहिए 6 साल. क्यों इतना लेट क्यों हो रहा है? लेट इसलिए हो रहा है क्योंकि कितना जल्दी करना मिशन इम्पोर्टेंट नहीं है. मिशन इम्पोर्टेंट ये होना चाहिए कि मिशन सक्सेस रेट होना चाहिए. मैं आप अगर मेरे से पर्सनल ओपिनियन मांगूँ तो मैं बोलूँगा इसरो जो कर रहा है सही कर रहा है, भले मिशन डिले हो जाए पर सक्सेस रेट होना चाहिए. दूर आए पर दुरुस्त आए, वही मैं बोलूँगा. वेल, अभी तक हम समझ गए कि गगनयान मिशन क्यों डिले हो रहा है. वेल, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर होगा.